भाई तो चिप्स खाओगे? नहीं। अरे खा लो थोड़ा भाई। नहीं नहीं। अरे यार तुम मेरा भाई जैसे हो, थोड़ा खा लो। मम्मी ने बोला है। अरे यार थोड़ा खा लो थोड़ा भाई। मम्मी ने बोला है। अरे भाई। बस बात नहीं करना। अरे यार तुम मेरा भाई जैसे हो, थोड़ा खा लो थोड़ा। मम्मी ने सही कहा था, ऐसे खाना नहीं छोड़ेगा तो ऐसे होगा।